Shishtavar Kumar ji, our respected director, Professor Nageshwar Rao ji, Professor Shailendra Raj Mehta, Vice Chairman, Professor Anand Kumar, National Fellow, distinguished fellows, associates, and employees and ex-employees of the Institute. A very good morning and warm welcome to all on the occasion of the 57th Foundation Day of the Institute. Before we commence today's program, let me introduce to you today's chief guest, who is likely to join very soon, Honorable Minister Dr. Subhash Sarkar, Minister of State, Minister of Education. He is a renowned gynecologist, accomplished politician and dedicated social worker. He has been the Vice President of BJP West Bengal Unit from 2003 to 2015, General Secretary BJP West Bengal from 2015 to 2017, and Vice President BJP West Bengal Unit from 2017 onwards. He was elected to the Lok Sabha, the Lord House of the Parliament of India from Bankura district of West Bengal in 2019. He was also a member of the Standing Committee on Health and Family Welfare, Ministry of Consultative Committee, Minister of Power and Minister of New and Renewable Energy. Honorable Minister has been closely associated with various programs of different philanthropic and social organizations. He has also extended his services to the Ramakrishna Mission, Seva Ashram Sangh, Vidya Bharati, Voluntary Blood Donors Association, Lions Club, and Bharat Vikas Parishad. Dr. Sarkar has chaired a number of scientific and social seminars and various conferences. He is currently serving as Union Minister of State in Ministry of Education. On behalf of IS fraternity, I extend warm and hearty welcome to Dr. Sarkar. As you all know that we have gathered here to celebrate 57th Foundation Day of the Institute. To begin with, I request dignitaries in the dais to please come forward for lighting of lamp. The light and brightness has always been equated with positivity. May I request dignitaries in the dais to please step forward and light the holy lamp. All of dignitaries. As you all know that Indian Institute of Education, Dr. Sarvepalli Radhakrishnan in 1965, ever since it has been established, the Institute has accomplished many milestones. It is now considered one of the best research centers in the field of humanities and social science. The Institute has gone through many ups and downs during this period. Various review committee was formed. There was a recommendation for restructuring of the Institute. An MOA was last modified and amended in the 7th Foundation Day. May I request our director to kindly come forward. आप सभी का आपके जन्मदिवस पर अभिनंदन. इस संस्थान के अध्यक्ष प्रोफेसर शशि प्रभा कुमार,
वाइस चेयरमैन प्रोफेसर शैलेंद्र राज मेहता जी, नेशनल फेलो प्रोफेसर आनंद कुमार जी और आप सभी जिनका जन्म आज से 57 वर्ष पूर्व 20 अक्टूबर 1965 को हुआ था। खुशी का दिन है, हर्ष का दिन है, उल्लास का दिन है और आज हम सब बड़े गर्व के साथ ये कह सकते हैं कि हम सब एक हैं। कई लोग ये सोच रहे होंगे कि उनका जन्म तो बाद में हुआ था और कई लोग ये सोच रहे हैं उनका जन्म पहले हुआ था। जिनका जन्म उस वर्ष भी हुआ था वो भी ये सोच रहे हैं 20 अक्टूबर को कहाँ हुआ था। लेकिन हम सब इस संस्थान के जन्म दिवस पर एक ही दिन, एक ही समय पर, एक ही भावना से एकत्र हुए हैं अपने उस ग्लोरियस हिस्ट्री को देख करके, अपनी जीवन गाथा को देख करके जिसका बीज सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी ने 1965 में आज ही के दिन बीजारोपण किया था। यह संस्थान एक विशिष्ट प्रकार का संस्थान है। यहां पर उन्मुक्त चिंतन है, यहां पर विद्वान आते हैं और अपने मस्तिष्क को खुला छोड़ देते हैं। जो भी चिंतन की यात्रा उनके मस्तिष्क में आती है उसका प्रवाह वो रोकते नहीं है। समाज विज्ञान, भाषा विज्ञान इत्यादि विषयों के प्रबुद्ध चिंतक जब यहां पर इस परिसर में आते हैं और चिंतन करते हैं और उस चिंतन को लिपिबद्ध करते हैं और अंत में हमें उसका सार प्रस्तुत करते हैं, न कोई परीक्षा होती है, न कोई नियंत्रण है, एक वातावरण बना हुआ है, एक बौद्धिक चिंतन का वातावरण जिसके कारण से आज हमारे संस्थान का नाम पूरे विश्व में बड़े आदर और सम्मान के साथ लिया जाता है। हमारे फेलोस, हमारे एसोसिएट्स जिस तरह से विषयों पर अपनी बात को रखते हैं, पूरे देश में कई शोध परियोजनाएं उसी के आधार पर आगे बढ़ाई जाती है। आज का दिन खुशी का दिन है, प्रसन्नता का दिन है। हम आपको अपने वक्तव्य के बोझ से ज्यादा लादना नहीं चाहते। माननीय मंत्री जी ने हम सबको समय दिया और पिछले 10 दिनों से लगातार हर दिन 2 या 3 बार उनके यहां आने की उत्कट इच्छा बार बार प्राप्त होती है। जब 12 अक्टूबर को या 13 अक्टूबर शायद था, इस दिन चुनाव की घोषणा हुई थी, उस दिन भी उन्होंने कहा था मैं तो जरूर आऊंगा। फिर उन्होंने अभी तक भी टिकट, कल सुबह तक टिकट रखा था, उनको लौटने का टिकट चाहिए था शिमला से, जो फ्लाइट है वो भरी हुई है, उसमें एक भी टिकट उनको नहीं मिला। और उन्मुक्त
भाव से उन्होंने संस्था के प्रति अपनी शुभकामनाएं जाहिर किया और ऑनलाइन बोर्ड से अभी जुड़ेंगे और वो भी एक महत्वपूर्ण उनका अभियान राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत अभी 11 बजे से शुरू होने वाला है, जिसमें माननीय मंत्री जी धर्मेंद्र प्रधान जी शिक्षा के वे रहेंगे और सभी राज्य शिक्षा मंत्री भी उसमें उपस्थित रहेंगे। एक बहुत बड़ा अभियान है राष्ट्रीय शिक्षा नीति, इसके लिए हमेशा सक्रिय भूमिका रहे। ऐसे डॉक्टर ये चिकित्सा वाले डॉक्टर हैं, हृदय से कोमल है, मन से लोगों के प्रति आदर अभिव्यक्त करते हैं, सरल स्वभाव के व्यक्ति हैं। उनका इस परिसर में वर्चुअल स्वागत और अभिनंदन करते हैं आपकी ओर से। हम सबके जन्मदिन की आपस में एक दूसरे को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद। Our next speaker is Professor Anand Kumar. Professor Anand Kumar has been the professor and head of the Department of Radioproductive Biology at AIIMS Delhi for 17 years and retired on October 31st, 2016. He did his postdoctoral fellowship for 2.5 years at the University of Hamburg and WHO fellowship in human reproduction in the University of Bonn. He is working at IIS as a national fellow on the topic of Padmavat by Malik Muhammad Jiazi. May I request Professor Anand Kumar, national fellow, to kindly address the gathering, please. Adaraniya Adhyaksha, Professor Shashi Prabha Kumar Ji, Adaraniya Upadhyaksha, Professor Shailendra Raj Mehta Ji, Adaraniya Nideshak, Professor Manan Rao Ji, आदरणीय पुस्तकालयाध्यक्ष श्री प्रेमचंद जी, आदरणीय राष्ट्रीय अध्येतागण, टैगोर अध्येता व अध्येतागण, आदरणीय एसोसिएट अतिथिगण, देवियों सज्जन। अभी प्रोफेसर नागेंद्र राव जन्मदिन की बात कर रहे थे, जिनका जन्मदिन पहले हुआ है 1957 के उसके बाद हुआ है, मगर मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मेरा जन्म आज ही के दिन हुआ है 71 वर्ष। मैं इसको, ये मेरे लिए तो बहुत ही ऑस्पिशियस डे है कि इंस्टीट्यूट का भी जन्मदिन है, मेरा भी है, आप सबका अभिनंदन है। और इस वर्ष की स्पेशल बात ये है कि ये आज़ादी का 75वां वर्ष है और श्री अरविंद का 150वां वर्ष है उनके जन्म वर्ष का। और हम श्री अरविंद का एक बड़ा महत्वपूर्ण संदेश आपको रिपीट करना चाहते हैं कि ये अब धर्म का युग नहीं रहा, मानवता को धर्म से ऊपर उठना है, ये युग स्पिरिचुअलिटी या अध्यात्म का है, धर्म का नहीं है, फ्रीडम का है, और वो सर्वसमावेशी स्पिरिचुअलिटी का है। और उनका वो बड़ा महत्वपूर्ण संदेश जो कि कॉइन्स पे भी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिलीज किए हैं उस पे लिखा है, ऑल लाइफ इज योगा, हमारा हर एक्शन ऐसा होना चाहिए कि जैसे कि हम कर्म योग कर रहे हैं, इट शुड बी परफेक्ट एंड ऑफर टू द हायर पावर। और मैंने एक बड़ा सुंदर इसमें कोटेशन पढ़ा, द ग्रेटेस्ट इवेंट, डॉक्टर राधाकृष्णन जो फाउंडर है उन्होंने बड़ा सुंदर संदेश दिया है। और ये संदेश, हम इसको ये कहेंगे नया संदेश नहीं है, ये हमारा रिन्यूअल का संदेश है और भारतीय सभ्यता इसको हमेशा से फॉलो करती रही है। द ग्रेटेस्ट इवेंट ऑफ आवर एज is the meeting of cultures, meeting of civilizations, meeting of different points of view, making us understand that we should not adhere
to any one kind of single faith, but respect diversity of belief. ये बहुत हमारा पुराना आइडियल रहा है और उसको ही उन्होंने रीटरेट किया है और इसके विषय में मैं कहना चाहूँगा कि ये इंडियन नॉलेज सिस्टम का आधारभूत सिद्धांत भी है ये जो डॉक्टर राधाकृष्णन ने तब कहा था और ये बड़े गौरव का विषय है ये वर्ड इंडियन नॉलेज सिस्टम या भारतीय ज्ञान परंपरा प्रोफेसर कपिल कपूर जो पहले यहाँ के अध्यक्ष हुआ करते थे उन्होंने ये शब्द इंट्रोड्यूस किया और इस पर दो किताबें लिखी अब ये तो बड़ा वेल रिकग्नाइज्ड सब्जेक्ट ऑफ स्टडी हो गया है और इसका भी श्रेय इस संस्थान को जाता है क्योंकि इसके अध्यक्ष ने ये लिखा था और जैसा कि आदरणीय डायरेक्टर महोदय ने कहा कि यहाँ पे जो प्रिंसिपल रहा हमेशा से रहा है फ्रीडम का एंड वॉट एवर वे द फ्रीडम कैन बी सपोर्टेड इट इज डन बाय द इंस्टीट्यूट और यहाँ पे भारतीय ज्ञान परंपरा में काफी काम हुआ है आप बाहर जाके बहुत सी पुस्तकों को देख सकते हैं कि इसमें शुरू से ही भारतीय ज्ञान परंपरा के बाद हुआ और मगर मेरे फिर भी उसके बाद थोड़ा सा कुछ मिसडायरेक्शन हुआ कि भारतीय ज्ञान परंपरा को थोड़ा सा क्षीण किया गया और भारतीय ज्ञान परंपरा अगर मैं बहुत कम में बताऊं मैं बहुत कम टाइम लूंगा और फिनिश कर दूंगा बहुत कम टाइम में ये है कि सारी नॉलेज का सोर्स एक है ऑल नॉलेज एमिनेट फ्रॉम वन सोर्स सेकंड चीज उसमें ये है कि हमारे यहाँ एक दो बहुत से मेथड्स ऑफ नॉलेज हैं एक्विजिशन ऑफ नॉलेज हैं उसमें मैं नहीं चाहूँगा वो सब कॉमन नॉलेज है सेंस परसेप्शन से हम नॉलेज एक्वायर करते हैं इंटेलेक्ट से रीजनिंग से इन सब से और मगर भारतीय ज्ञान परंपरा में दो और विलक्षण चीज़ें हैं कि उसको कहते हैं नॉलेज बाय इंट्यूशन नॉलेज बाय इंट्यूशन और सेकंड चीज है उसका हिंदी वर्ड मुझे नहीं मालूम है आर्ष या प्रातिज्ञान और दूसरा सिस्टम है नॉलेज बाय आइडेंटिटी कि हम जो चीज जानना चाहते हैं बाय अ मेंटल प्रोसेस इंटेंस मेंटल प्रोसेस ऑफ मेडिटेशन और व्हाटएवर वी ट्राई टू बिकम दैट थिंग टू नो इट तो ये दो विलक्षण चीजें हमारे यहाँ हैं एक तो सब सारे ज्ञान का संसार में चाहे वो एस्ट्रोनॉमी हो फिजिक्स हो या म्यूजिक है सबका सोर्स है एक है दैट इज व्हाई देयर इज एन इंटरडिपेंडेंस ऑफ एवरीथिंग इन द वर्ल्ड बिकॉज द सोर्स इज वन और उसको हम लोग अक्सर जो है वो एक्सप्रेस करती है धर्म के रूप में धर्म का मतलब है कि जो चीज हमको जोड़ती है जैसे कि मनुष्य का धर्म सोल है या शून्य है या माइंड है जो कि हमारी फिजिकल बॉडी हमारे लाइफ को और हमारे माइंड को एकीकृत करके रखता है तो हमारा जो प्रिंसिपल ऑफ एग्जिस्टेंस धर्म माने प्रिंसिपल ऑफ एग्जिस्टेंस वो सोल या शून्य कह सकते हैं दूसरा समाज को एथिक्स जोड़ के रखती है राइट कंडक्ट जोड़ के रखता है उसके इंडिविजुअल्स को तो समाज के लेवल पे जो धर्म है वो राइट कंडक्ट है एथिकल कंडक्ट है ऐसे ही ब्रह्मांड को सूर्य चंद्रमा तारे मनुष्य जीव जंतु वनस्पति सारे एक बिल्कुल करेक्ट ऑर्डर में अपनी अपनी जगह स्थिर हैं और अपना कार्य करते हैं तो इन सबको भी जो जोड़ने का जो प्रिंसिपल है वो धर्म है तो इस स्टेबलाइजिंग फैक्टर को ही हम
अधर्म मानते हैं। तो अब इसके मुझको जो कहना था मैं कह चुका और आप सबको बहुत धन्यवाद। इन ऑनलाइन मोड प्लीज मंत्री जी का स्वागत तालियों से करें। सुभाष सरकार साहब, प्रोफेसर शशि प्रभा कुमार चेयरपर्सन IIAS, प्रोफेसर नागेश राव डायरेक्टर IIAS, प्रोफेसर आनंद कुमार नेशनल फेलो IIAS और सभा में उपस्थित सभी महानुभाव अतिथिगण, आपका स्वागत है। 57 साल पहले जो घटना यहाँ घटी उसको एक ही नाम दिया जा सकता है कि वो एक यज्ञ था, या उसका सही उच्चारण करें तो यज्ञ था। वो क्यों था? देखिए, यज्ञ वही होता है या यज्ञ वही होता है जो अपने विकास के लिए नहीं किया जाए लेकिन समाज के विकास के लिए किया जाए। और ये जो इकाई है यहाँ पे, ये जो बहुत खूबसूरत अट्टालिका है, महल है, महल ही कहना चाहिए, एक समय में भारत का प्रशासन इसी बिल्डिंग से चलाया जाता था। तो उसके बारे में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने बहुत खूबसूरत बात लिखी है जो कि ट्रांजैक्शंस ऑफ द इंडियन इंस्टीट्यूट फॉर एडवांस स्टडी, मैं यहाँ लाइब्रेरी से लेके आया हूँ। आप सब लोग इस किताब को जब मौका हो तो देखें, इसके पन्ने पलटें। उसमें वो लिखते हैं कि 15 साल हो गए थे मुझे राष्ट्रपति भवन में, 10 साल वो उपराष्ट्रपति थे और 5 साल राष्ट्रपति थे। तो उन्होंने कहा इस दौरान, एंड आई रीड फ्रॉम हिज एड्रेस जो 57 साल पहले उन्होंने उद्बोधन दिया, उसको वो लिखते हैं, I look into the statistics of visits to Shimla and was informed that in a period of 15 years we spent 120 days here, less than 10 days in a year. I asked myself, was it worthwhile maintaining an institution like this, a big establishment here, where the president came here for less than 10 years on average? तो उन्होंने सलाह मशवरा किया और निर्धारित किया कि इसके लिए सचमुच में इसको एक यज्ञ में इसकी आहुति देनी चाहिए। और उसका ये परिणाम 57 साल बाद हम लोग देख रहे हैं। तो हमारा ये दायित्व है कि ये जो संस्थान है इसमें जो निहित क्षमता है, बहुत कुछ बाहर आई है। यदि मैं इस संस्थान से जुड़े हुए विद्वानों के नाम देखूं तो एक बहुत बड़ी श्रृंखला है, निर्मल वर्मा, बीबी लाल, जे एस ग्रेवाल और दलाई लामा, के एन राज, साइमन ब्लैकबर्न, आर आर के सोराब जी, आंद्रे बेते और कई सौ अन्य विद्वान, शायद 1000 से ऊपर की संख्या। उन्होंने इस देश की ज्ञान परंपरा को कायम रखने के लिए और आगे ले जाने के लिए अटूट अथक प्रयास किया। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि इसकी जो क्षमता है उसका बहुत थोड़ा सा स्वरूप अभी सामने आया है, और जो अगला अमृतकाल है 25 साल का, उसमें इसका पूर्ण रूप उभर के आए, ये हमारी अभीप्सा है। जो शब्द इच्छा तो उसको कहते हैं जो हमारी कामना होती है, और अभी उसको बोलते हैं जो उसका शुद्धिकरण हो जाए, तो अभीप्सा उसको बोलते हैं विशुद्ध, तो वही यज्ञ के साथ में अभीप्सा भी होती है। तो ये हमारी अभीप्सा है कि अगले 25 सालों में और उसके आगे के सालों में इसकी जो भी क्षमता है वो उजागर आए, उजागर हो, और हम सब के सब, एक एक व्यक्ति जो इस सभा में अभी यहाँ मौजूद है या बाहर भी है, जिसको इस संस्थान से लगाव है, हमारा ये दायित्व है कि हम इसकी जो पूरी अभिव्यक्ति है उसमें पूरा अपना योगदान दें। और अंत में मैं 2 मिनट और लेके ये जो दूरदर्शिता है उसको आपके सामने दर्शाना चाहूँगा। 57 साल पहले जो उन्होंने थीम्स रखी, द फॉलोइंग थीम्स में रिसीव स्पेशल अटेंशन, उसमें क्या था? सारे के सारे वो विषय हैं जो आज और भी उभर के आए हैं।
theme of unity and diversity, integrality of Indian consciousness, philosophy of education in the Indian perspective, sara Indian knowledge system, ye to ab yahi hai. Advanced concepts in natural sciences, Indian and Asian contributions to synthesis of science and spirituality, sara national education policy mein wahi hai. Indian and human unity, a companion to Indian literature, a comparative study of Indian epics, human environment, ye sab the. Aur ant mein jo unki kamna thi usi se main samapt karta hu. Unhone kaha ki the greatest event, jaise ye pehle bhi unhone kaha, the greatest event of our age is the meeting of cultures, meeting of civilizations, meeting of different points of view, making us understand that we should not be, that we should take a broader perspective. Aur ek ye ka ye drishtikon ek Bharat ke ek mahan chintak ne apni pustak mein उजागर किया लगभग 400 साल पहले, दो संस्करण में आई थी वो, का वो विचार था, एक फारसी में थी और एक संस्कृत में थी. उस किताब के लेखक थे दारा शिकोह, फारसी में उसका नाम था फारसी और अरबी में मजमा उल बहरेन, जहाँ दो समुद्र मिलते हैं, और समुद्र में जो, और संस्कृत में जो उसका वर्णन था, संस्कृत में जो उसका शीर्षक था वो था समुद्र संगम. तो इस महान संस्था को हमें एक समुद्र संगम बनाना है, मेरी तो कम से कम यही अभिलाषा है. प्रोफेसर शैलेंद्र राज मेहता, वाइस चेयरमैन IIAS. प्रोफेसर, इफ आई कुड गो टू शिमला बाय मायसेल्फ टू जॉइन द इवेंट, बट ड्यू टू सम अनअवॉइडेबल कंडीशन वी आर मीटिंग वर्चुअल. प्रैक्टिकली I have tried to go Shimla even at the last, up to the last moment. I congratulate you once again. Coming in Rabindranath Tagore's quote is, if you cry because the sun has gone out of your life, your tears will prevent you from seeing the stars. I extend my greetings to the entire family of the Indian Institute of Advanced Studies Shimla on the foundation day of the institute, and I am sure that this institute will continue to carry forward the culture of research with these spirits. That means trying to produce quality research and research and knowledge which will be globally referred. I, on behalf of the institute, thank you very much, sir. Thank you so much, sir. Get permission from the audience and also the dais that I have to go to attend another meeting. Let me begin with an invocation from the Upanishad. We just lit the lamp. So lighting of the lamp is a tradition because we always keep praying. Om Asato Ma Sadgamaya तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतं गमय. ओम शांति शांति शांति. ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर हायर एजुकेशन प्रोफेसर सुभाष सरकार जी, आर वाइस चेयरमैन सिटिंग ऑन द डायस प्रोफेसर शैलेंद्र राज मेहता जी, Director Professor Nageshwar Rao ji, our National Fellow Professor Anand Kumar ji, and Shri Prem Chand ji, who is the sutradhar for this program, and National Fellows, Associates, Officers, and Staff of the Indian Institute of Advanced Study. I also congratulate you, including myself, and compliment you for this foundation day of our institute. Sthapana Divas kehte hain hum foundation day ko. Janma Divas Professor Nageshwar Rao ji ne kaha. To Janma Divas ke avsar par do coincidences mere dhyan mein aayi. Manch par baithe hain Professor Anand Kumar ji, who's an expert in
reproductive biology. And the minister, Shri Subhash Sarkar ji, he is a gynecologist. Dono janm ki prakriya ke visheshajj hain. Wo janm purv ka shodh karte hain aur wo janm dilane hain. और जब हम किसी व्यक्ति की किसी संस्था की स्थापना का समारोह मनाते हैं तो उसके पीछे उद्देश्य यही होता है कि ये स्थापना जिन आदर्शों जिन उद्देश्यों और जिन संकल्पों को लेकर की गई थी हम पुनः उन्हें स्मरण करें और उनके प्रति पुनः हम समर्पित हों। तो आज का ये अवसर जो 20 अक्टूबर 1963 को ये भवन समर्पित किया गया था हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति विचारक और दार्शनिक डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के द्वारा उन्होंने इस भवन को समर्पित कर दिया। और जैसा हमारे उपाध्यक्ष प्रोफेसर शैलेंद्र राज मेहता ने कहा कि ये एक यज्ञ था और यज्ञ की भावना होती है इदम न मम, ये मेरा नहीं है, ये तो समाज के लिए है। तो एक व्यष्टि के लिए जो वस्तु है वो एक व्यक्ति उसका प्रयोग करेगा, लेकिन उनकी दूर दृष्टि देखिए और उनकी उदात्त यज्ञ भावना देखिए कि उन्होंने इसे समष्टि के लिए भविष्य के लिए और आप और हम जैसे अनेक भाग्यशाली जनों के लिए समर्पित किया। हम सब इसके संसाधनों का प्रयोग कर रहे हैं। जैसे ही इस प्रदेश में प्रवेश करते हैं प्रकृति का प्रांगण है और हिमालय तो हमारे देश का गौरव रहा है। महाकवि कालिदास जब अपना काव्य शुरू करते हैं कुमार संभव तो हिमालय का गौरव गीत गाते हैं, अस्त्युत्तरस्याम दिशि देवतात्मा हिमालयो नाम नगाधिराज। तो ये नगाधिराज हिमालय है, इसके प्रांगण में प्रवेश करते ही अंतःकरण में सात्विकता का संचार होने लगता है। भगवान राम जब श्रीलंका से लौट रहे हैं सीता जी को लेकर और वो पुष्पक विमान में बैठे हुए हैं, ऊपर से ही अनुभव करते हैं कि अब मेरे हृदय में सात्विकता का उद्रेक हो रहा है, अवश्य ही नीचे कहीं आश्रम है, किसी ऋषि का आश्रम है। तो ये जो सात्विकता का भाव है ये ऐसे पवित्र शुद्ध वातावरण में होता है। तो यहाँ पर बने हुए इस भवन में शुद्ध भावनाओं का ज्ञान का उद्रेक हो, इस उद्देश्य को लेकर डॉक्टर राधा कृष्ण ने जो संकल्प किया आज उनके प्रति हमें कृतज्ञता ज्ञापित करने का अवसर है। अभी 15 अगस्त को हमारे राष्ट्र ने अपनी स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे किए हैं। 5 सितंबर को हमने डॉक्टर राधा कृष्णन के जन्म दिवस पर शिक्षक दिवस मनाया है और आज 20 अक्टूबर के दिन हम इस संस्था का स्थापना दिवस मना रहे हैं। तो ये विचार करना स्वाभाविक है कि हम उन उद्देश्यों को लेकर अभी भी तत्पर हैं या नहीं, और जो लोग यहाँ उपस्थित हैं उन सब के साथ साथ प्रायः धन्यवाद दिया जाता है। अभी प्रेमचंद जी धन्यवाद प्रस्ताव रखेंगे, ये भी शायद पाश्चात्य परंपरा है प्रपोजिंग अ वोट ऑफ थैंक्स, लेकिन हमारे यहाँ तो अपने आप को ही धन्य कहने का, धन्यवाद धन्य होने का वचन, हम अपने को पहले धन्य समझें और फिर उसकी बात कहें। और ये बात मैं नहीं कह रही हूँ, ये हमारे पुराण में लिखा हुआ है, हम सब धन्य हैं, जो यहाँ बैठे हैं वो भी और जो यहाँ नहीं बैठे हैं वे भी। क्यों धन्य है? धन्य शब्द आया है गायन्ति देवा किल गीतकानि धन्यास्तु ये भारत भूमि भावे, ये लोग जो भारत में जन्मे हैं वे धन्य हैं। ये बात भारत के या धरती के मनुष्य नहीं कहते हैं, देवता स्वर्ग में बैठकर ये उनको स्पर्धा होती है कि ये कितने धन्य हैं, कितने भाग्यशाली लोग हैं जिन्होंने भारत में जन्म लिया। और मेरा ध्यान गया भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान, जब किसी बालक का जन्म होता है फिर उसका नामकरण किया जाता है, तो इस संस्था का जन्म हुआ, इसकी स्थापना की गई, फिर इसका नामकरण क्या सोच कर किया? तो हम भारतीय हैं, ये संस्था भारतीय है, हमें ये गर्व होना चाहिए, हमें अपनी धन्यता का अनुभव होना चाहिए, भान होना चाहिए कि हम भारतीय हैं। और भारतीय उच्च अध्ययन, एक एक शब्द पर ध्यान दीजिए, उच्च
केवल अध्ययन क्यों उच्च नहीं हो सकता, अध्ययन तो स्वतः ही ज्ञान की ज्योति की तरफ इंगित करता है और हमारा देश ज्ञान प्रधान देश रहा है। भगवद गीता कहती है, नहि ज्ञानेन सदृशं पवित्रमिह विद्यते। ज्ञान से पवित्र हमारे देश में कुछ भी नहीं माना गया, ज्ञानी का सम्मान होता है, ज्ञान की पूजा होती है। और इंडियन नॉलेज सिस्टम्स के जरिए जो प्रोफेसर आनंद कुमार ने संकेत दिया, इस संस्थान में एक संगोष्ठी हुई थी वर्षों पूर्व, प्रोफेसर कपिल कपूर ने वो आयोजित की थी और उसमें मैं भी यहाँ सहभागी हो सकी थी। इंडियन नॉलेज सिस्टम, भारत की ज्ञान परंपरा अनूठी है, समृद्ध है। हमारे मंत्री महोदय ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति की तरफ हमारा ध्यान आकृष्ट किया और इसमें संदेह नहीं कि ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति जिन उद्देश्यों को लेकर चली है उनमें ज्ञान की सर्वोत्कृष्टता, और ज्ञान भी कैसा, एकांगी ज्ञान नहीं, समग्र ज्ञान, सर्वांगीण ज्ञान, जिसमें उन्होंने स्वयं कहा मल्टीलिंगुअल, बहुभाषिक ज्ञान हो। और हमारा ये संस्थान भी संकल्प कर चुका है कि अब आगे भविष्य में यहाँ आने वाले अध्येता विभिन्न भारतीय भाषाओं में शोध कार्य कर सकेंगे। तो अनेक भाषाओं में ज्ञान का अखंड भंडार बिखरा हुआ है, उस सब की ओर हमारा ध्यान जाना चाहिए। फिर मल्टी डिसिप्लिनरिटी, ये हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति का एक मुख्य मंतव्य कहा गया है, लेकिन इस देश की पुरानी जो शिक्षा पद्धति थी उसमें ये मल्टी डिसिप्लिनरिटी पूरी तरह से समाविष्ट थी। छंदों के उपनिषद में नारद और सनत कुमार का जो संवाद आता है, वहां नारद 19 या 20 विद्याएं गिनाते हैं कि मैंने ये सारी पढ़ ली लेकिन मेरा दुख अंत नहीं हो रहा, मुझे दुख को समाप्त करने का कोई मार्ग बताइए। और तब उन्हें उपदेश दिया जाता है, तरति शोकम आत्मवित, जो स्वयं को नहीं जानता उसका दुख कभी खत्म नहीं हो सकता। सारी दुनिया की किताबें पढ़ लीजिए, सारे विषयों का ज्ञान प्राप्त कर लीजिए, लेकिन यदि अपना ज्ञान नहीं है, अपनी अस्मिता पर मान नहीं है, अपने देश पर अभिमान नहीं है, अपने देश के गौरव पर, अपने देश की भाषा पर, अपने देश की संस्कृति पर, अपने देश की भूषा पर, भोजन पर, भजन पर, ये सारी चीजें हमारी उपनिवेशवादी मानसिकता ने एक तरह से आक्रांत कर ली। तो ये हमारे लिए अपने आप को जानने का मतलब केवल अपने व्यक्ति को जानना नहीं है, समग्र अपनी संस्कृति को, अपनी थाती को जानना, उसके बिना हमारा सारा ज्ञान व्यर्थ है। ज्ञानम भारः क्रियां बिना, अगर ज्ञान के साथ क्रिया न जुड़े तो वो कोरा ज्ञान भी किसी काम का नहीं। इसलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति में स्किल डेवलपमेंट पर भी जोर दिया गया है कि क्रियाओं में कुशलता, कुशल योग कर्मसु कौशलम, क्रिया में कुशलता ही योग, वो भी एक योग है, योग के अनेक आयाम है। तो ऐसा हमारा भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान, उच्च क्यों रखा, क्योंकि हमारे यहाँ उद्बोधन है, हमारी संस्कृति में मनुष्य एकमात्र ऐसा प्राणी है जिसका सिर ऊपर की ऊर्ध्वमुखी है। समस्त प्राणी जो हैं, जो इस प्रकार से उनका शरीर रहता, जो चतुष्पाद हैं, उनका सिर इस प्रकार रहता है, केवल मात्र मनुष्य ऐसा प्राणी है जो ऊर्ध्वमुखी है, जिसकी चेतना उत्क्रांत होती है। और श्री अरविंद के दर्शन को पढ़ें या किसी भी अन्य भारतीय विचारक के मंतव्य को हम जानें, हमारे यहाँ कहा गया उद्यानम ते पुरुष नावयान, तुझे ऊपर उठना है, नीचे नहीं गिरना है। तो ऊपर उठना, आगे बढ़ना, यही जीवन है। आरोहणम आक्रमणम जीवनम जीवतो अयनम, जीवन की परिभाषा क्या है, आगे बढ़ना, ऊपर चढ़ना, यही जीवन है। यहाँ जो अध्ययन होता है वो सामान्य अध्ययन नहीं, ऐसा भी अध्ययन हो सकता है जो आपको नीचे की ओर गिराए, और नीचे गिराना बहुत आसान, गिराना जितना आसान है गिरना उससे भी आसान है। पतन के बजाय ऊपर उठकर उत्पतन, उत्थान, उद्यान, ऐसे अनेक शब्द हमारे यहाँ हैं जिनसे मनुष्य को ऊपर उठने की प्रेरणा मिलती है। हमारा अध्ययन भारतीय हो, उच्च उन्नति की ओर प्रगत हो,
और वो अध्ययन व्यक्ति के रूप में केवल एक व्यक्ति के उपकार के लिए, उसकी प्रगति के लिए ना हो, अपितु समाज की प्रगति के लिए हो, इसलिए ये संस्थान बनाया गया। संस्थान, स्थान होता है जगह, और ये जगह उन्होंने दे दी, लेकिन उसे एक संस्थान बना दिया, सम्यक और संगत्य, मिलकर सब लोग यहाँ काम करें, सम्यक रीति से करें, ये ऐसी एक संस्था बनाई गई। तो जिन विद्वानों ने, जिन पूर्वजों ने इन भावनाओं को लेकर इस संस्था का निर्माण किया, इसे हमारे लिए विरासत के रूप में छोड़ा, एक भवन के रूप में, उस भवन के साथ हमारी उदात्त भावनाएं जुड़ जाएं। भवन और भावना का समन्वय बहुत कठिन होता है। भवन बन जाते हैं बड़े बड़े, लेकिन उन भवनों में जब तक उदात्त भाव, जब तक राष्ट्र प्रेम के भाव संलग्न नहीं होते, या जब तक परोपकार के भाव उसमें जुड़ते नहीं हैं, तब तक वो कार्य थोड़ी देर के लिए सुखदायी हो सकता है, लेकिन दूरगामी परिणाम उसके नहीं होते। तो आज हम अपने संस्थान के स्थापना दिवस के अवसर पर पुनः इन संकल्पों के प्रति कृतकृत्य हों, उनके प्रति हम जागृत हों, और जैसा कि स्वामी विवेकानंद ने कठोपनिषद के वाक्य को अपना नारा बनाया, उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरान निबोधत, उठो जागो वरों को प्राप्त करो और पुनः राष्ट्र निर्माण में लग जाओ। तो आज के अवसर पर मंत्री महोदय के उद्बोधन के लिए, इस कार्यक्रम के लिए अपना समय निकालने के लिए मैं संस्था की ओर से और अपनी ओर से हार्दिक धन्यवाद प्रेषित करती हूँ। मंच पर बैठे हुए सभी विद्वानों के प्रति आभार प्रकट करती हूँ, और आप सबके प्रति भी मैं कृतज्ञता प्रकट करते हुए शुभकामनाएं देती हूँ कि हम सब मिलकर इस संस्थान को गौरवशाली बनाने के लिए प्रयासरत हूँ। धन्यवाद। आपने इंडियन ट्रेडिशनल नॉलेज सिस्टम के हवाले जिक्र किया, आपसे पहले वक्ताओं ने भी इस मुद्दे पे अपने अपना पक्ष रखा था। मुझे पूरा विश्वास है संस्थान में इससे पहले भी इंडियन ट्रेडिशनल नॉलेज सेंटर स्थापित करने के लिए इस मुद्दे को गवर्निंग बॉडी में लेके गए थे, और उससे पहले भी हमारे जो फॉर्मर डायरेक्टर थे प्रोफेसर ब्रांजपे जी, उन्होंने ये प्रयास किया था कि यहाँ पे इंडियन सिविलाइजेशन सेंटर की स्थापना हो, और बाद में ये सेंटर दूसरे जब गवर्निंग बॉडी की बैठक हुई थी तो निर्णय लिया गया था कि इंस्टीट्यूट के भीतर एक ऐसी संस्था और स्थापित किया जाए जहाँ पे इंडियन ट्रेडिशनल नॉलेज पे रिसर्च किया जाए, जहाँ पे हमारे बड़े विद्वान भारत के ऋषि मुनियों, भारत की जो परंपराएं हैं, भारत की जो जितने भी हमारे ट्रेडिशनल नॉलेज है उन पे हम रिसर्च करें। हम आशा करते हैं आने वाले समय में अंडर योर लीडरशिप वी आर फॉर्चुनेट टू हैव ऑल आवर डिग्निटीज चेयरमैन, वाइस चेयरमैन एंड डायरेक्टर विद अस, कि आने वाले समय में आप इस संस्था की स्थापना के लिए कार्य करेंगे और संस्थान को एक नया रूप देंगे। थैंक यू वेरी मच। नाउ वी हैव ड्रामा परफॉर्मेंस बाय आवर फेलोज एंड स्टाफ ऑफ द इंस्टीट्यूट। एज यू ऑल नो दैट कंट्री इज सेलिब्रेटिंग 75th ईयर ऑफ इट्स इंडिपेंडेंस एंड वेरियस प्रोग्राम्स आर बीइंग शेड्यूल्ड ऑल ओवर द कंट्री टू कमेमोरेट दिस। So Indian Institute of Advanced Study too has is organized range of the program under Azadi Ka Amrit Mahotsav. Is silsile ko jari rakhte hue aaj hamare beech fellows aur sansthan ke karmchari ek drama prastut karne ja rahe hain. Is drama ka jo direction hai aur iska jo script hai hamare Tagore fellow Professor Champak Lal ji ne kiya hai. मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा प्रोफेसर चंपक लाल जी को कृपया स्टेज पे आए और इस ड्रामा की जो थीम और इसका जो टेक्स्ट है हमारे जो ऑडियंस है उनके सम्मुख रखें और स्टेज का संचालन करें। थैंक यू वेरी मच। शिवाजी महाराज उपस्थित होने वाले हैं। आप अपना सिंहासन ग्रहण कीजिए। दोस्तों, राजा जयसिंह भी उपस्थित है, मैं उन्हें सामने निमंत्रित करता हूं, आइए
राजा मानसी के राजा जोशी आपका भी स्वागत है, आप अपना स्थान ग्रहण कीजिए। दोस्तों, श्री अरविंदो ने एक काल्पनिक संवाद रचा है। शिवाजी महाराज और जयसिंह के बीच जो शायद मरणोपरांत हुआ होगा, इसकी पृष्ठभूमि 1665 की वो ऐतिहासिक घटनाएं हैं जब मुगल बादशाह औरंगजेब ने शिवाजी को हराने के लिए अपने सेनापति राजा जयसिंह को दक्षिण भेजा था। राजा जयसिंह अपने आप को भगवान रामचंद्र के वंशज मानते थे। उन्होंने युद्ध में विजय पाने के लिए 1000 चंडी यज्ञ भी करवाया था। छत्रपति शिवाजी को इस बात की धड़क लग गई थी कि औरंगजेब हिंदुओं से हिंदुओं को लड़ाने की प्रेरणा कर रहा है और इससे दोनों तरफ हिंदू ही मारे जाएंगे। इसीलिए उन्होंने जयसिंह एक पत्र भेजा और ये पत्र मूलतः फारसी में लिखा गया। पत्र में लिखते हैं, हे रामचंद्र के वंशज, तुमसे तो क्षत्रियो की प्रतिष्ठा ऊंची हुई है, सुना है तुम दक्षिण की तरफ आक्रमण करने आ रहे हो, क्या तुम नहीं जानते कि इससे देश और धर्म नष्ट हो जाएगा? क्या तुम ये नहीं जानते कि यदि मैं अपनी तलवार का प्रयोग करूंगा तो दोनों तरफ से हिंदू ही मारे जाएंगे? क्या आपको ये जानकारी नहीं कि इस कपटी ने हिंदुओं पर कैसे कैसे अत्याचार किए हैं? इस व्यक्ति की वफादारी कर रहे हो तो आपको पता नहीं कि इसने अपने बाप शाहजहां के साथ क्या सलूक किया था? हमें तो मिलकर हिंद देश, हिंदू धर्म और हिंदुओं को इस तरह से काम करना है कि अपनी तलवार और अपनी तदबीर से दुश्मन को जैसे को तैसा ऐसा जवाब देना है। अगर आप मेरी सलाह मानोगे तो आपकी लोक और परलोक में ख्याति बढ़ेगी। साफ जाहिर है इस पत्र से कि औरंगजेब अपनी चाल से हिंदुओं को हिंदुओं से लड़ाकर इस्लामी साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था। वैसे युद्ध में जयसिंह का भी बुरा हाल होने वाला था। बहरहाल जयसिंह ने अपनी शक्ति से शिवाजी पर दबाव डालकर उन्हें सम्मानजनक शर्तों पर औरंगजेब से संधि करने के लिए तैयार कर दिया। औरंगजेब से स्वीकृति लेकर जयसिंह ने शिवाजी की सुरक्षा और सम्मान का वचन दिया। लेकिन जब शिवाजी महाराज औरंगजेब के दरबार में उपस्थित हुए 12 मई 1666 आगरा, तब उनके साथ अपेक्षित व्यवहार नहीं हुआ। उन्हें कैद कर लिया गया। हां, एक लंबी योजना और चतुराई से शिवाजी वहां से छिपकर भाग निकलने में अंततः सफल हो गए। इन दोनों दिवंगत योद्धाओं के बीच मरणोपरांत इस काल्पनिक संवाद के बहाने श्री अरविंदो
कर्तव्य और धर्म के संबंध में अपना संदेश देना चाहते हैं। इस संवाद में जयसिंह और शिवाजी दोनों धर्म के अनुसार अपना उचित कर्तव्य निभाने का दावा करते हैं। दोनों में कौन सही था इसका भी इशारा अरविंदो ने इस काल्पनिक संवाद में किया है। अरे हाँ, एक बात कहना तो मैं भूल गया, औरंगजेब ने शिवाजी को गिरफ्तार तो कर दिया लेकिन उन्हें मार नहीं डाला। उसकी वजह क्या? इसकी वजह यह है कि औरंगजेब की बेटी ज़ेबुनिसा इसमें बड़ा योगदान था। ज़ेबुनिसा शिवाजी की प्रशंसक थी और इसलिए उसने अपने पिता से इनके प्राणों की रक्षा करने की भीख मांगी। दूसरी बात कि शिवाजी भाग तो गए, उन्हें दोबारा पकड़ा नहीं गया। जैसी चाहते तो उनको पकड़ सकते थे, इसलिए नहीं पकड़ा कि उनकी शर्तों का पालन नहीं हुआ। इन्हें दुख था, इसीलिए शिवाजी को भगाने में उनका भी योगदान रहा। अरविंदो ने इन दोनों बातों की ओर बड़ी सहजता से इशारा किया। तो उपस्थित है यहां शिवाजी महाराज स्वयं और जयसिंह, सुनते हैं जयसिंह क्या कहते हैं शिवाजी से और शिवाजी क्या कहते हैं जयसिंह से। नमस्कार। हम में से कोई जीत न सका और एक तीसरी ही ताकत यहां घुस आई और आपके परिश्रम का फल हड़प लिया, और जहां तक मेरे परिश्रम की बात है वो भी टूट चुका। जो आदर्श मैंने पाले थे वो धूल में मिल चुके। मिर्जा राजा जयसिंह, मैंने कभी किसी फल के लिए काम नहीं किया, नहीं मैं विफलताओं से चकित होता हूं और ना ही हतोत्साहित होता हूं। मैं भी किसी पुरस्कार के लिए काम नहीं करता बल्कि राजपूत का आदर्श ऊंचा उठाए रखने के लिए काम करता। मेरी समझ से हिंदू समाज की एकता और उसका प्रभाव बनाने से भी बढ़कर सम्मानजनक युद्ध में निडर साहस, मित्रों और शत्रुओं के प्रति शिष्टाचार और अपने पसंद के संप्रभु राजा के प्रति भद्र निष्ठा, यही मुझे सच्ची भारतीय परंपराएं लगते हैं। और इसीलिए मैं आपके द्वारा दिए गए प्रस्ताव को स्वीकार न कर सका, लेकिन मैंने आपको अपनी परंपरा स्वीकार करने का अवसर जरूर दिया था, और जब हमारे साथ धोखा हुआ तो मैंने आपको भागने में भी सहायता दी थी। ईश्वर ने मुझे सुरक्षा प्रदान की और उस स्त्री का हृदय द्रवित कर दिया जिसने मुझे प्रेम और सहायता दी। परंपरा तो बदलती भी है, राजपूत आदर्श का अपना भविष्य है पर उसका खोल तोड़ना होगा ताकि उसमें से जो अस्थाई है वो विदा हो सके। अपनी पसंद के संप्रभु राजा के प्रति निष्ठा अच्छी बात है पर अपने राष्ट्र के संप्रभु के प्रति निष्ठा उससे बढ़कर है। मैं मानता हूं कि राजा देवी है क्योंकि ईश्वरीय शक्ति उसमें निहित है, पर वो ईश्वरीय शक्ति उसमें इसलिए निहित है क्योंकि वो जनगण का अवतार है और राष्ट्र में ईश्वर की धारणा ही वह देवता है जिसका सेवक और भक्त राजा को होना चाहिए। विठोबा मराठों का विराट और भवानी माता जो भारत माता के रूप में अवतरित है उसकी शक्ति से मैंने विजय पाई है। जयसिंह, उसकी शक्ति से मैंने विजय पाई है। आपके राजनीतिक आदर्श महान थे इसमें कोई शक नहीं, लेकिन आपके द्वारा अपनाए गए साधनों का स्तर हमारी नैतिकता के लिए घृणास्पद है। क्या किया आपने? धोखा, छल, लूट, हत्या, यह सब आपके कार्यकलापों से कभी बाहर नहीं रहे शिवाजी? मैं अपने लिए नहीं अपितु ईश्वर और महाराष्ट्र धर्म के लिए लड़ा। हिंदू राष्ट्र का वह धर्म जो गुरु रामदास ने मुझे दिया था
मैंने अपना मस्तक मां भवानी को समर्पित कर दिया था, परंतु उन्होंने इस राष्ट्र की महानता के लिए मुझे योजनाएं बनाने और षड्यंत्र करने के लिए यह मस्तक अपने पास रखने को कहा। मैंने अपना राज्य गुरु रामदास को समर्पित कर दिया था, परंतु उन्होंने ईश्वर और मराठों के उपहार के रूप में यह राज्य मुझे अपने पास रखने को कहा। मैंने उनके आदेशों का पालन किया, मैंने हत्या की, लेकिन तब जब ईश्वर ने मुझे आदेश दिया। मैंने लूटा भी सही, लेकिन तब लूटा जब ईश्वर ने मुझे इसी साधन का संकेत किया। मैं छल नहीं था, परंतु संसाधनों में अपनी दुर्बलता की भरपाई मैंने छल और षड्यंत्र से की। मैंने शत्रु के बाहुबल पर अपनी चतुराई और बुद्धि से विजय पाई। युद्ध और राजनीति में छल का प्रयोग सदैव स्वीकार रहा है, पूरे विश्व में स्वीकार रहा है, और राजपूतों का शिष्टाचारी खुलापन न तो यूरोपियनों में और न ही एशियाई देशों में चलता है। जय सिंह, मैं धर्म को सर्वोपरि मानता हूं और स्वयं ईश्वर का आदेश भी मुझे उससे दिला नहीं सकता है। मैंने तो अपना सब कुछ ईश्वर पर छोड़ दिया, अपने पास धर्म भी नहीं रखा। उसकी इच्छा ही मेरा धर्म था, क्योंकि वही मेरा सेनापति और मैं उसका सिपाही था। मैंने अपने पास उसी के प्रति मेरी सच्ची निष्ठा थी, न कि औरंगजेब के प्रति, न कि नैतिक संहिताओं के प्रति, अपितु ईश्वर के प्रति जिसने मुझे यहां भेजा। तो ईश्वर ने हम सबको यहां भेजा, लेकिन भिन्न भिन्न उद्देश्यों के लिए, और उन्हीं उद्देश्यों के आधार पर वो आदर्श और चरित्र भी गढ़ता है। मुझे इस बात का दुख बिल्कुल नहीं कि मुगल औरंगजेब का पतन हुआ। अगर वो इस संप्रभुता को बनाए रखने के योग्य होता तो उसने इसे कभी खोया ना होता, लेकिन जब उसने यह संप्रभुता गवा भी दी थी, तब भी मैंने अपना विश्वास, अपनी सेवा और अपनी निष्ठा बनाए रखी। अपने सम्राट की इच्छा पर प्रश्न उठाना मेरा काम न था, वो ईश्वर जिसने उसे स्थापित किया था वही उसका निर्णय करे, वो मेरा कर्तव्य न था। तो ईश्वर उस व्यक्ति को भी तो नियुक्त करता है जो विद्रोह करता है और अन्यायी सत्ता के प्रति सहमति दिखाकर उसे जारी रखने से इनकार करता है। ईश्वर सदैव सत्ताधारी के पक्ष में नहीं होता, कभी कभी वो उससे मुक्तिदाता के रूप में भी व्यक्त होता है और प्रकट होता है। तो फिर स्वयं ईश्वर को ही अवतरित होने दे, जैसा उसने वचन दिया है गीता, तभी ही विद्रोह उचित ठहराया जा सकेगा। कितने भोले हैं जय सिंह, वो ईश्वर कहां से अवतरित होगा जो स्वयं हमारे हृदय में पहले से विराजमान है, और मैंने उसे यहां देख लिया है, इस वजह से मैं अपना ध्येय पूरा कर सकने में समर्थ हुआ। आपके काम पर ईश्वर की अनुशंसा, उसकी मुहर का प्रमाण कहां है? शिवाजी दिखाइए मुझे कहां है। जरा नजर उठा के देखिए जय सिंह, मैंने एक साम्राज्य को गिरा दिया और वो कभी खड़ा ना हो सका। मैंने एक राष्ट्र का निर्माण किया और वो अभी तक बना हुआ है। मैंने एक राष्ट्र का निर्माण किया और वो अभी तक बना हुआ है। राष्ट्र को हम, उस राष्ट्र को हम भारत वर्ष के नाम से जानते हैं। वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों, मूलतः यह संवाद अंग्रेजी में लिखा गया है। अरविंदो जी ने कॉन्वर्सेशंस ऑफ द डे इस शीर्षक से द स्टैंडर्ड बैरर इस पत्रिका में 26 दिसंबर 1920 को इसको प्रकाशित किया। हमारे लिए, आप सबके लिए इसका हिंदी अनुवाद किया आदरणीय डॉक्टर शंकर शरण जी, जो हमारे राष्ट्रीय और इस सभागार में शिवाजी महाराज के रूप में अवतरित हुए श्री अखिलेश पाठक। दोस्तों, ये हमारे PRO जनसंपर्क अधिकारी है, और किस तरह से हमारा संपर्क करवाया
शिवाजी महाराज से। राजा जयसिंह के रूप में आपके सामने प्रस्तुत हुए हर दिल अजीज अभियता इन सूत्रों का संचालन किया, इन कठपुतलियों को नचाया और स्वयं सूत्रधार बनकर आपके सामने आया मैं महेश चंपक लाल। थैंक यू सो मच। मैडम ने कहा कि ये परंपरा है जो वेस्टर्न कंट्री ने हमें दी है, तो इट्स माय ड्यूटी टू परफॉर्म फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स। I will briefly thank everyone, honorable chief guests of the day, Dr. Subhash Sarkar, Ministry of State for Higher Education, honorable chairperson, Professor Shashi Prabhar Kumarji, respected director, Professor Nageshwar Rawji, Professor Shrinivas Raj Mehta, vice chairman, Anand Kumar ji, distinguished fellows, Tagore fellows, associates, employees and ex-employees of the institute. It's my privilege to propose a formal vote of thanks on the occasion of the 57th foundation day of the institute. I, on behalf of the institute, express my sincere thanks and gratitude to Honorable Minister of State, Dr. Subhash Sarkar ji, who despite his busy schedule, kindly consented to be a chief guest of today's event and delivered foundation day lecture. His inspiring lecture will always motivate us to set new examples of excellence in research institute like Indian Institute of Advanced Study. And the institute will certainly be a torch bearer in 21st century to produce new and global knowledge of scholarly content. I, on behalf of the institute, once again, thank our chief guest for his gracious presence. My sincere thanks to Professor Shashi Prabhar Kumarji, Chairperson IAS Governing Body, for blessing this occasion. I profusely thank Madam Chairperson for your inspiring lecture to this gathering. Thank you very much, Madam. My sincere thanks to Professor Nageshwar Rawji, Director of the Institute, for extending his relentless support wherever is required. Sir, you have been constant support to us and given us a lot of encouragement throughout the preparation. Thank you very much, sir. I now extend my sincere thanks to Professor Shrinivas Raj Mehta, Vice Chairman of the Governing Body, for his excellent speech, sir. Thank you very much, sir. I'd like to thank all the former fellows, associates, and employees of the institute for your presence in this August gathering. Thank you very much. Last but not the least, I would like to thank all my second officers who worked tirelessly to make this event a success. I would like to especially thank my library colleagues who worked day and night to prepare this hall before the start of the event. This was reading hall, and we had a lot of stacks in this section. But our staff has worked very hard to remove all the stacks and converted this hall to one of the wonderful space for such kind of event. Thank you very much. Thank you very much.